अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त ठीक होंगे। अल्लाह ताला के फजल करम से मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों अभी मैंने अपने जो बर्ड्स हैं मेरे पास, मैंने इनको अभी दाना पानी डाला है क्योंकि सुबह हो चुकी थी। सुबह सुबह सर्दी काफ़ी ज़्यादा थी तो मैंने आज इनको थोड़ा लेट ही दाना पानी डाला है। और माशाल्लाह से सारे बर्ड्स जो हैं बहुत खुश हैं और बिल्कुल ठीक ठाक हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी खुश होकर दाना खा रहे हैं, फीड खा रहे हैं अपनी। मटकों में बच्चे निकले हुए हैं, इसलिए टाइम से इनको दाना पानी डाल देता हूँ ताकि ये अपने बच्चों को ठीक तरह से और टाइम से फीड भी करवा सकें और उनकी ग्रोथ भी अच्छी हो। अभी मैं आपको अंदर से इनको दिखाऊंगा, इनके बच्चे भी दिखाऊंगा इंशाल्लाह।